तो फ्रेंड्स, आज पल्सर 150 की हम टाइमिंग चेन रिप्लेस करने वाले हैं। तो ये हमारे पास रोलन की टाइमिंग चेन है, देख पा रहे होंगे आप। और ये सीजर जो गियर होता है, क्लच खोलने के पहले इसे कूलर से इसको ऐसे इस तरह अटका देना है, नहीं तो क्या होता है वो सेटिंग करने में प्रॉब्लम आ सकती है। और फ्रेंड्स, अब ये इसको निकाल लेते हैं। प्राइमरी गियर है ये, इसको हम निकाल लेते हैं। और सबसे पहले इसको जो टाइमिंग का व्हील है, छोटा वाला कनेक्टिंग का, इसको क्या करेंगे, पहले बाहर ऐसे घुमा लेंगे और इसको जो इसमें छर्रा होता है उसमें सेट कर देंगे। तो ये सेट हो गया है। और उसके बाद अभी हम टाइमिंग चेन डालने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम पवन है, रामटेक इंडिया से, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल घरडे ऑटो। तो फ्रेंड्स, अभी हम टाइमिंग चेन डालते हैं। तो कोई भी ऐसे सेंटरिंग तार ले लेना है, देख पा रहे होंगे। और अभी हम इसमें टाइमिंग चेन डालते हैं, ऊपर से डालेंगे, इस तरह ऊपर से डालेंगे। टॉप कवर खोल लेना है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, इसके वॉल जो है टाइमिंग रॉन्ग होने से टूट गए थे। तो वो टाइमिंग चेन जो है वो पूरी तरह से ख़राब हो चुकी थी। इसके पहले भी कस्टमर को हमने बताया था कि आप टाइमिंग चेन रिप्लेस कर लीजिए, तो उन्होंने कहा था कि जब तक चलती चलाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम अभी क्या करेंगे, टाइमिंग चेन रिप्लेस करेंगे। तो अभी हम अपना काम स्टार्ट करते हैं। तो हमने अभी चेन को सेंटरिंग तार से बांध दिया है और इस तरह ऐसे नीचे से आपने डाल देना है। तो इस तरह नीचे से ऐसे इसको डाल देना है। गाइड भी देख लीजिएगा अंदर की बराबर तरीके से इसमें होनी चाहिए। फ्रेंड्स, मैं अकेला होने के कारण थोड़ी दिक्कत होती है हमें, तो फिर भी हम एडजस्ट कर लेते हैं। तो इस तरह ये टाइमिंग चेन इस तरह लगा देना है। और ये सेंटरिंग तार जो है इस तरह यहाँ पे ऐसे बांध देना है। और उसके बाद बाकी का यहाँ का जो अंदर का जो पार्ट है हम फिट कर लेते हैं। तो उसके बाद प्राइमरी गियर भी लगा देते हैं इसमें। ये प्राइमरी गियर का फ्रेंड्स मैं आपको काम बता दूं, ये क्लच को रोटेट करने के अलावा ऑयल पंप भी इससे वर्क होता है, इससे वर्क नहीं होता है। और अभी जो ऑयल पंप है ये क्लच से वर्क होता है, जो क्लच हाउसिंग होता है उससे वर्क होता है। तो उसके बाद अभी हम क्लच की टाइमिंग मिलाते हैं इसकी। देख पा रहे होंगे यहाँ पे मार्किंग है, ये मार्किंग है इसकी, देख पा रहे होंगे यहाँ पे मार्किंग है। और इसकी मार्किंग यहाँ पे है, आपको दिख रहा होगा। और ये जो बैलेंसर है ये यहाँ पे इसकी ये मार्किंग है ये। और सीजर गियर इस तरह सेट कर लेना है। बाद हम अभी फिट करने वाले हैं। तो किस तरह फिटिंग करते हैं, तो ये इस तरह परफेक्ट टाइमिंग ऐसे इसकी मिलती है। इस तरह आपने इसको लगा देना। ये मिल चुका है, देखिए टाइमिंग परफेक्ट मिल चुकी है। और उसके बाद अभी हाउजिंग फिट करते हैं। फ्रेंड्स, हाउजिंग का कोई टाइमिंग नहीं होता है, इस तरह ऐसे मिला देना है प्रॉपर तरीके से और ऐसे लगा देना है। तो ये फ्रेंड्स बराबर अपना लग चुका है। तो अभी हम बाकी का फिटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा टोटल फिटिंग करके हो चुका है क्लच, और टॉप कवर भी फिटिंग करके हो चुका है। अभी हम क्लच कवर लगा देंगे। ऑयल ऊपर से फिल करना है, क्योंकि रॉकर खोलने की वजह से अभी कैम और रॉकर ड्राई है, तो हम यहीं से ऑयल फिल करेंगे। और अभी फिटिंग करने के बाद गाड़ी स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे। तो मेरे चैनल पे बने रहे, तब तक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फ्रेंड्स, हमारी गाड़ी देख सकते हैं ओके हो चुकी है।
तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आने वाला वीडियो पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।